पसीनों से समुंदर ही सजा है। कितने रात रोया है तू, कितने रात सोया है, गिरते पड़ते सबसे लड़ते अपना बीच बोया है। रंग काले हो या गोरे आज हुनर मेरा पहचान, बढ़ते जा तू ऊंचा चाहे 100,000 फीट है, टक्कर है मत खुद पे क्योंकि डर के आगे भाई खुद को इतना मासूम भी मत बनाना कि लोग तुम्हारा इस्तेमाल कर लें। एक बात मेरी याद रखना, जिन तारों में करंट नहीं होता ना, लोग उसी पे कपड़े सुखाया करते हैं।